नमस्कार दर्शकों। तो हाल ही में खबर आ रही है कि ईरान में एक अर्थक्वेक आया है। इस अर्थक्वेक की इंटेंसिटी 4.9 रेक्टर स्केल बताई जा रही है। इस हादसे में 4 लोगों ने अपनी जान गंवा दी और 120 लोग घायल हो चुके हैं। इस हादसे में बहुत लोगों ने अपने घरों को गंवा दिया है और कई लोगों के ऑफिस या दुकानों को भी नुकसान पहुंचा है। ये बहुत ही बुरा हादसा है। भगवान सबको ठीक रखे और ऐसा किसी के साथ ना हो। और ख़बरों के लिए हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।